सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो आज हमारे साथ हैं जो हैं, इधर आओ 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 यो। तो ये है आज हमारा सैम्बा, जानते ही होंगे। तो ये है सैम्बा, वीडियो में ही नाम है सैम्बा, रियल आराध्य सोनी। वाइंस वाला जो मेरा चैनल है, उस वीडियो में आपने इसको देखा ही होगा, ठीक है ना। तो इसका नाम है आराध्य सोनी। तो जो इसका वाइंस वाला चैनल है वो मेरी वजह से ही चल रहा है अभी तक। ओह क्या करता है रे तेरी तो, जब देखा करते रहता। अभी जो है हम जा रहे हैं सिटी मॉल ऑफ कोटा। मैं ज़्यादा शूट नहीं कर सकता, ठीक है। मैं भी जा रहा हूँ। तो गाइस यहाँ पे आते हैं, हमको ये दिख गए हैं, देख सकते हो। वीडियो बन नहीं रही है, वीडियो तो बन है नहीं। ये दिख चुके हैं। आप देख सकते हो, मैं ज़्यादा ब्लॉग शूट नहीं कर पाऊँगा, सॉरी गाइस। हाँ जल्दी। तो गाइस अभी हम पी रहे हैं जूस, ठीक है। अभी जो है मॉल से आ गए हैं और अभी हम जा रहे हैं घर पर, ठीक है। हमने जो है ओला बुक कर लिया है। अभी जो है मैं आ चुका हूँ मॉल से वापस। तो अभी मैं जा रहा हूँ वापस उसी शॉप पे जिससे मैं गोरिल्ला पॉड लाया था अपना, ठीक है। क्योंकि जो मेरा, आपने देखा होगा, जो मेरा बड़ा ट्राइपॉड है डिजिटेक का, जो हेड है ना वो ख़राब हो गया था। आपने देखा ही होगा कि वो खुल नहीं रहा था, नीचे का जो हेड था वो खुल नहीं रहा था। तो वही रिपेयर करवाने जा रहे हैं हम शॉप पे। देखते क्या करता है वो, चलो उस शॉप पे चलते हैं, ठीक है। मैं मिलता हूँ आपको वहाँ पे। तो अभी जो है ये जो है शूट करेगा, उस शॉप का ये शूट करेगा। आप देख सकते हो ये गोरिल्ला पॉड पकड़ के। अभी हम आ चुके हैं इसको ठीक कराने के लिए, ठीक है। चलो ब्लॉग बना रहे थे ना इसकी। तो ये क्या है, इसका जो हेड है ना एक वो खुल नहीं, नीचे का जो हेड है ना खुल नहीं, ये नीचे का ये तो खुल रहा है। हाँ ये वाला नहीं खुल रहा, नीचे ये कौन सा, ये तो खुल रहा है ना। ये हो गया, तीसरा वाला नहीं खुल रहा है, करवाना पड़ेगा, ठीक है। हाँ तो देख लो एक बार। एक में हो रहा है, सब में हो रहा है? एक में हो रहा है, कल ले जाओ, हो जाएगा। तो पैसे वैसे कितने लगेंगे फिर? ज्यादा तो नहीं लगेंगे ना ऐसे? एक तो ज्यादा लगे। कल कितने बजे? सुबह एक ही टाइम हो रहा है ना? हाँ एक में ही हो रहा हो तो। हाँ बस ये देखो, मान ले यार, 80 रुपए भी हो सकता है, 90 रुपए भी हो सकता है। तो फिर कल ले जाऊंगा मैं। अभी मैं छत पर हूँ, तो जो ये चैनल है ना ये भी मेरा ही है, आप समझ लो। गाइस इसकी बात पे मत करना, मैं बस ये माइक लगा रहा था जिसमें ये जाने का बोलने लग गया, तो इस पे बिल्कुल ध्यान मत देना। ये क्या नीला नीला क्या आ रहा है भाई? इसकी चप्पल उतर गई थी। अरे तो अभी तो ये जो है मेरा कज़न है, आपको पता होगा। ये जो है कज़न है, मेरी मौसी का लड़का है, ठीक है। तो आपको पता होगा, जो मैं अपना अभी ट्राइपॉड जो है बड़ा वाला वो ठीक करवाने गया था, तो भैया ने बोला कि आप ले जाना कल, ठीक है ना। तो मैं अभी दिया हूँ अपना ट्राइपॉड, उसके पता नहीं क्या हो रहा था। ये बोल रहे थे 80 to 100 रुपीज़ ले सकते हैं, पता नहीं उसमें बस अटक गया था, वो क्या हो रहा था कुछ भी नहीं पता मुझे, ठीक है। कुछ नहीं पता इस बंदे। तो ठीक कर देंगे तो अच्छा है, नहीं करेंगे तो फिर उससे छोटी हाइट से शूट कर लेंगे, छोटी हाइट से शूट कर लेंगे, ठीक है। ये मेरे थिएटर की टीवी है गाइस, कुछ बोलने को नहीं मिलता, कुछ भी बोलना पड़ता है। ये चीज होती है। मौसम तो वैसा ही है जैसे हर शाम होता है। मौसम मस्त है, ये ब्लॉग के लिए जरूरी है, कुछ भी बोल दो। तो गाइज एंड करते हैं इस ब्लॉग को यहाँ पर ही। अगर आपको ये ब्लॉग पसंद आया हो तो प्लीज़ ब्लॉग को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके बताना आपको ब्लॉग कैसा लगा और शेयर कर देना अपने दोस्तों में। तो मिलते हैं आपको इस नेक्स्ट ब्लॉग में। एज ऑलवेज गुड बाय। ये वाला नहीं खुल रहा, नीचे वाला।